कैसे हैं आप सब लोग। तो आज मैं बात करने वाला हूँ डेली रूटीन के बारे में। शिप में क्या डेली रूटीन होता है, मैं पहले भी कुछ बताया हूँ इसके बारे में, लेकिन इसके ऊपर अलग से टॉपिक नहीं बनाया। तो मुझे कल कोई लड़के ने मैसेज किया था इंस्टा पे, तो उसने बोला कि डेली रूटीन के ऊपर एक वीडियो बना दो। तो मैं सोचा चलो इसके ऊपर कोई वीडियो नहीं बनाया तो इसके ऊपर थोड़ा बात कर लेते। तो मैं आज ऑफशोर का बात करूंगा, क्योंकि मैं ऑफशोर, आप लोगों को जैसे पता है, मैं ऑफशोर वेसल में पहले था, अभी जो एंग्लो ईस्टर्न में गया, लेकिन अभी तक मैं मेन फ्लीट में सेल नहीं किया हूँ। तो करीब करीब मेन फ्लीट का भी रूटीन सेम ही रहता है। जहाज का रूटीन, आप कहीं पे भी जाओ, थोड़ा 2-4 घंटा काम, ज्यादा कम ऐसे ही होता है। मेन फ्लीट में जाओगे तो आपको 8 आवर्स काम करना पड़ेगा, उसके ऊपर जो एक्स्ट्रा टाइम वगैरह आप करोगे वो अलग है। लेकिन 8 घंटा मतलब 8 घंटा ही ड्यूटी आवर्स होता है। और आप अगर मतलब ऑफशोर में हो तो आपको 6 ऑन 6 ऑफ, मतलब 6-6 12 घंटा करना पड़ेगा। तो मैं ऑफशोर का बता देता हूँ, मेरे क्या डेली रूटीन थे मेरे जहाज में, सबका सबका ही बात कर लेता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मैं बता दूं, वीडियो अगर अच्छा लगता है तो मेरा तो चैनल को सब्सक्राइब किया करो, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे देख के चले जाते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो आप लोग सब्सक्राइब करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मेरा मेरा जो रूटीन था, मैं कुक का भी बताऊंगा, मैं इंजीनियर ऑफिसर का भी बताऊंगा। तो मेरा जो रूटीन था, सुबह 6 बजे मैं उठता था। मेरा 7 बजे से ड्यूटी था, तो 6 बजे उठ के थोड़ा जो भी बाहर, थोड़ा मतलब डेक में थोड़ा टहलना वगैरह ये सब करता था। और फिर 7 बजे रेडी होके मैं ऊपर ड्यूटी में चला जाता था। अगर आप वॉच पे, मतलब क्या बोले, आप अगर सेलिंग पे हो, मतलब आप आपका जहाज सेल कर रहा है या आपका पोर्ट में हो, तो सेलिंग पे अलग रूटीन, थोड़ा थोड़ा सा रूटीन चेंज होता था। और आप अगर मतलब पोर्ट पे हो तो काम थोड़ा ज्यादा होता था, क्योंकि बाहर से सुपरिटेंडेंट से टेक्निकल सुपरिटेंडेंट वगैरह आते थे। और जब जैसे आप पोर्ट में जाओगे, या तो पानी आएगा या तो तेल आएगा, मतलब कुछ ना कुछ आप पोर्ट में जब भी जाओगे तो या तो फ्रेश वाटर आएगा, या तो ऑयल आए, तेल आएगा, या तो फूड खाना आएगा, या तो कुछ जहाज का कुछ सामान मंगाए, चाहे पेंट हो, टायर हो, जो भी मेंटेनेंस का सामान हो वो सब आया। तो थोड़ा पोर्ट में ज्यादा कम काम बढ़ जाता है, क्योंकि जो भी कुछ होता है पोर्ट में ही आता है। तो सुबह 7 बजे ड्यूटी में मैं चला जाता था। तो पहले जो भी अपना क्लीनिंग वगैरह का, जो मेरे साथ ट्रेनी थे उसके साथ, उसको लेके जो भी क्लीनिंग वगैरह का था वो करना पड़ता था। क्लीनिंग वगैरह करके 7:30 पौने 8 बजे हम लोग नाश्ता कर लेते थे। या तो आप पहले 7 बजे ही जाके आप नाश्ता कर लो, क्योंकि कुक उठता है सुबह 5:30 5 बजे, और वो उठ के चाय वाय तो नाश्ता वास्ता बना के एकदम 7 बजे आप लोगों को मतलब रेडी करके दे देगा सुबह का नाश्ता। तो सुबह का नाश्ता आप लोग कभी भी 7 बजे कर लो, 7:30 बजे कर लो, तो इतना 7 से 8 के बीच में ही कर लेना पड़ता है। तो जो भी नाश्ता वास्ता हो गया, उसके बाद आप मेन काम में चले जाओ। ये डेली का रूटीन है, जो भी सुबह का क्लीनिंग वगैरह है ये सब डेली का रूटीन है। एबी का अलग क्लीनिंग होता है, एबी को ब्रिज क्लीन करना पड़ता है। और हम लोगों को डेक वगैरह, मतलब डेक मतलब बाहर का नहीं, अंदर का जो भी मेस रूम, अपना केबिन वेबिन है, ये सब थोड़ा साफ वाफ करना पड़ता है। तो ये सब डेली का रूटीन है, ये सब सबको करना पड़ता है। तो ये हो गया। उसके बाद आप खाना नाश्ता वास्ता कर लो। नाश्ता हो जाने के बाद या तो आप अगर पोर्ट में हो तो पोर्ट में रहोगे तो काम चालू हो जाता है। पोर्ट में रहोगे तो थोड़ा जल्दी काम, मतलब मास्टर भी बोलता है कि थोड़ा जल्दी जल्दी पोर्ट में, क्योंकि पोर्ट नहीं मिलता है तो फिर मतलब इसमें तो सेलिंग में थोड़ा सा काम ये हो जाता है, आप टाइम टू टाइम मतलब वहाँ पे काम सही से नहीं हो पाता है। तो क्योंकि वॉच भी रखना पड़ता है और द मेंटेन सब देखना भी पड़ता है, तो इसीलिए ज्यादा काम सेलिंग पे नहीं होता है। तो पोर्ट में जैसे आते थे हम लोग सुबह करीब 8:30 बजे तक हम लोग काम स्टार्ट कर देते थे सुबह। तो जो भी अपना चिपिंग पेंटिंग का जो भी है, डेक वाले चिपिंग पेंटिंग जो भी करेंगे, या कहीं पे कुछ और मेंटेनेंस का काम चल रहा है तो वो सब करना पड़ेगा, बाहर का जो भी डेक का काम है। और इंजन वाले जो भी इंजन का मेंटेनेंस वगैरह, क्योंकि पोर्ट में जैसे इंजन बंद होते थे तो जो भी जनरेटर का मेंटेनेंस, कोई मोटर का मेंटेनेंस, कोई भी कुछ लीकेज हुआ है, कुछ भी मेंटेनेंस करना, तो वो लोग अपना काम चालू कर देते थे नीचे। चीफ इंजीनियर को लेके, मतलब ज्यादा सेकंड इंजीनियर वाइपर और ऑयलर ही काम करते हैं, और चीफ इंजीनियर आके देखता है या कुछ बोलना होता है तो बोलता है। तो उस हिसाब से वो लोग काम स्टार्ट करते थे। हम लोगों को मास्टर, चीफ ऑफिसर का काम, ऊपर जो भी पेपर वगैरह का काम होता था वो करते थे। फिर पेपर वगैरह का काम हो जाने के बाद हम लोगों के साथ भी आके मतलब काम करना पड़ता था। मास्टर को वो सब काम नहीं है, मास्टर का जो भी देखना वगैरह सब कुछ, कैसे क्या काम हो रहा है, सब कुछ खाना वगैरह ये सब कुछ देखना होता है। तो मास्टर का ये सब कुछ फिजिकली काम नहीं होता है, मास्टर सिर्फ देखता है और जब चलाना होता है वो चलाता है।
तो ये हो गया। और फिर जैसे हम लोग 8:30 बजे से काम स्टार्ट कर दिए तो 10 बजे हम लोग थोड़ा एक ब्रेक लेते थे, 15 मिनट आधा घंटा का, अपने मर्जी से थोड़ा एक ब्रेक ले लेते थे। वहाँ पे चाय पानी जो भी पीना है, शरबत वरबत जो भी आपको, जूस वूस जो भी पीना है आप पी सकते हो। थोड़ा बैठ के थोड़ा बात उत भी कर लेते थे आधा घंटा 15 मिनट के लिए। फिर अपना जो भी 10:30 बजे या 10:15 में काम करने फिर लग जाते थे। तो फिर जो भी काम कर रहे थे वही काम करेंगे। वही काम करने के बाद 12 बजे हम लोग काम बंद कर देते थे। लेकिन ये अपने कंपनी में होता था, मैं ओएसएल का जहाज में देखा हूँ और भी काम करते थे, वो लोग 1 बजे तक काम करते थे। तो जो भी है वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा काम करना पड़ता है, केएनके में थोड़ा कम काम करना, मतलब काम तो सबको ही सब जगह पे करना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा टाइमिंग थोड़ा ये चलता है। लेकिन ओएसएल में थोड़ा ज़्यादा ही वहाँ पे स्ट्रिक्ट है, तो वहाँ पे मैं देखता था 1 बजे तक भी वो लोग काम कर रहे हैं। तो जो भी है थोड़ा बता, मतलब यही बता दिया कि कंपनी टू कंपनी भी थोड़ा वैरी करता है कि कौन ज़्यादा काम है, कब ज़्यादा ये। और ऐसा नहीं कि आपका डेली रूटीन है, तो मतलब मैं मोटा मोटी बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर इमरजेंसी आ गया, कुछ ज़्यादा काम चल रहा है, तो आप वो भी रेस्ट वगैरह ये सब थोड़ा भूल जाओ। तो इमरजेंसीज में ये सब नहीं होता है। और रेगुलर का रूटीन जो मोटा मोटी होता है मैं वही बता रहा हूँ। और 12 बजे करीब हम लोग काम बंद कर देते थे। काम बंद हो गया तो उसके बाद फिर हम लोग थोड़ा नाश्ता के लिए चले जाते थे। दोपहर का नाश्ता कर लेते थे 1 बजे तक। सबको 1 बजे तक, 12 से 1 बजे तक नाश्ता कर लेना पड़ता है। तो 1 बजे तक जैसे नाश्ता हो गया, फिर मेरा ड्यूटी खत्म हो जाता था, फिर एबी ड्यूटी में आ जाता था। तो एबी के साथ वो ट्रेनी वेस और एक जो रहता था, मैं भी ट्रेनी वेस था, लेकिन मेरा क्या था, मैं थोड़ा एक्सपीरियंस हो गया था तो मुझे ड्यूटी मिल गया था। और एक जो ट्रेनी वेस था, वो ट्रेनी वेस फिर वो एबी के साथ काम करता था, क्योंकि उसका जनरल ड्यूटी है। वो सुबह 7 बजे या 6 बजे से लेके शाम 5-6 बजे तक ही काम करेगा, तो उसके बाद उसका छुट्टी। तो बीच में जो भी उसको 12 बजे से 2 बजे तक छुट्टी का भी मिलता है, मतलब 12 बजे काम बंद कर दिया तो मुझे 1 बजे तक रहना पड़ेगा। लेकिन जो भी जनरल ड्यूटी में रहेगा वो 12 बजे काम बंद हो गया, वो खाना वाना खा के 2-2:30 बजे तक वो रेस्ट करता था। फिर 2:30 बजे के बाद वो ड्यूटी में आता था। और 1 बजे वाला जो भी था वो वॉच में था, मतलब हम लोग वॉच में थे। तो 1 बजे मेरा ड्यूटी खत्म हो गया, फिर एबी आया। एबी आके जो भी अपना काम ले लिया। उधर ऑयलर आया, ऑयलर भी अपना काम देख लेता था। जो भी काम मतलब मैं छोड़ के गया 12 बजे, वही काम को कंटिन्यू करना होता, तो मास्टर से पूछ लेता था कि यही काम को कंटिन्यू करना है या कुछ और अलग काम आप देंगे या कहीं पे और कुछ और अलग काम करना है। तो वो मास्टर बता देता था, या चीफ ऑफिसर बता देगा, या इधर इंजन साइड में आपका सेकंड इंजीनियर आपको काम देगा क्या, किधर कौन सा साफ करना है या कौन सा क्या ऑयल चेंज करना है, ये सब तुम बोल देता है। तो ये सब हो जाता है। फिर दोपहर में खाना वाना खा के थोड़ा 2-2:30 बजे तक आप पकड़ लो कि काम स्टार्ट कर देता है। फिर एबी और जो ट्रेनियोस होता है, इधर ऑयलर और जो वाइपर होता है सेकंड इंजीनियर को लेके, फिर वो लोग काम स्टार्ट कर देते थे। तो जो भी 2:30 बजे से लेके फिर करीब 4 बजे तक पकड़ लो आप, 4 बजे तक काम करते थे। और उसके बीच में 12 बजे कुक भी अपना खाना वाना बना के एकदम रेडी हो जाता था, तो मतलब खाना वाना कंप्लीट हो जाता था। फिर वो 3 बजे तक वो भी रेस्ट लेते थे। और कुक का 3 बजे से लेकर फिर वो अपना चाय वाय बनाना, शाम का जो भी स्नैक्स वगैरह ये सब थोड़ा मोड़ा बनाना, और फिर वो रात का डिनर भी चालू कर देता था, क्योंकि उसको सबको खाना भी देना है। तो रात में तो अलग अलग इसमें अलग अलग खाना होता है, मतलब ऐसा नहीं कि सुबह का रात में खिला देता है, ऐसा नहीं। सब टाइम के लिए टिफिन अलग होता है, ब्रेकफास्ट अलग होता है, दोपहर का खाना अलग होता है, स्नैक्स अलग से बनाता है, फिर रात का डिनर अलग होता है। तो ये सब अलग अलग उसको बनाना पड़ता है। और वो अभी ऑफशोर में क्या होता है, एक ही रहता है, उसका ट्रेनी कोई नहीं रहता है। आप मेन फ्लीट में जाओगे तो आपका कुक का एक ट्रेनी रहेगा, जो भी चीफ कुक होगा उसका ट्रेनी कुक या जीएस जो भी है एक रहेगा, वो हेल्प करता था। लेकिन जो भी टग सप्लाई वेसल में जो भी ऑफशोर में होता है वहाँ पे सिर्फ एक ही कुक रहता है। तो कुक फिर 3 बजे आ जाता है, आके फिर चाय वाय जो भी स्नैक्स वगैरह बनाना होता है वो बनाता था। तो हम लोग जो भी एबी ऑयलर जो भी थे, जो भी मतलब दोपहर में काम करते थे, हम लोग रेस्ट लेते थे। मतलब मैं 1 बजे तक मेरा काम खत्म हो गया, 1 बजे के बाद मैं फिर मूवी वूवी देखता था, सो जाता था, या जो भी आपको करना है जो भी करो आप। तो आप फ्री हो 7 बजे तक, शाम 7 बजे तक। तो इधर 4 बजे ये लोग खाना वाना मतलब जो भी स्नैक्स वगैरह खा के फिर अपना जो भी काम एबी ऑयलर जो भी है अपना काम करीब 5:30-6 बजे तक करता था। 6 बजे तक काम बंद कर देता था। फिर वो जो भी एबी है फिर जो जनरल ड्यूटी में होता है उसका काम बंद हो गया 6 बजे। फिर एबी 7 बजे तक ड्यूटी में रहता था। फिर 7 बजे मैं नहा धो के फिर 7 बजे ड्यूटी में चले जाते थे, या तो जाके सेलिंग में है तो होता है, तो मतलब सेलिंग में मैं रहता हूँ तो
उस टाइम पे जाके मैं ऊपर चला जाता था, मास्टर खाने को आ जाता था, मैं ऊपर में बैठता था। और क्योंकि वॉच रखना पड़ेगा, ब्रिज में किसी को एक को रहना ही पड़ेगा। तो मास्टर आके खाना खा लेता था, और फिर मास्टर जब खाना खा के ऊपर आ जाता था, फिर मैं जाके खाना खाता था। या तो पोर्ट में रहते थे, तो पोर्ट में कोई काम नहीं होता है, पोर्ट में बस आप खाना वाना खा के सिर्फ वॉच रखो। थोड़ा स्लैक वैक देना पड़ता है रस्सी को, क्योंकि आपका हाई टाइड लो टाइड होता है, तो उस टाइम पे रस्सी टाइट लूज थोड़ा करना पड़ता है, ये सब थोड़ा देखना पड़ता है। तो ये होने के बाद आप आराम से रहो, और फिर जो भी 1 बजे तक फिर ड्यूटी है, थोड़ा वॉच रखो, जो भी आपका वॉच रखना है। आप रात में सेलिंग में होते हो तो मास्टर के साथ वॉच रखना पड़ता है। और फिर रात 1 बजे से लेके सुबह 7 बजे तक चीफ ऑफिसर और एबी वॉच में रहता है, और उधर सेकंड इंजीनियर और ऑयलर वॉच में रहता है रात वाले में। और शाम 7 बजे से लेके 1 बजे तक चीफ इंजीनियर और जो वाइपर होता है वो वॉच में रहता है। तो बस यही डेली रूटीन चलता है, और रात में 7 बजे तक, 7 साढ़े 7 बजे तक, 8 बजे तक खाना सबका कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो बस यही है। और कुछ अगर पूछना है मुझे तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, और नहीं तो इंस्टा का आईडी मैं नीचे दे दूंगा, वहां पे मुझे मैसेज भी कर सकते हो। चलो वीडियो को इतना रखते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलो बाय, टाटा।